Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum. Today we will start a new course, Advertising and Event Management. Today's lecture consists of three parts. In the first part, I will introduce myself, and in the second part, I will introduce the course of Advertising and Event Management. In the last part, we have a small introductory lecture. I am Abid Saeed and working as Assistant Professor, COMSAT Institute of Information Technology, Islamabad. Currently, I am doing my PhD, and before that, I did my MBA from Glasgow, Scotland, UK. I have 14 years of professional experience, along with I am teaching in various universities for last 8 years. So I have a very nice blend of practical experience as well as teaching experience. This is my brief introduction, but I would like to introduce what I did being in the corporate sector. My specialization is branding and consumer behavior. I work with different organizations and I have the honor of establishing different brands. If you visit Islamabad, you will find in the center of Islamabad one of the iconic structure, that is Centaurus. I have the honor, I launched this project right from the beginning of choosing its name to its completion. As far as my teaching experience is concerned, I worked with different universities. I started my career with NAML, National University of Modern Languages. Then I remained part of the Bahria University for 5 years as a visiting faculty member. I also deliver lecture in Arid Agriculture University, Case Business School, as well as Lama Iqbal Open University. Nowadays, I am part of COMSAT and delivering lecture on different topics of marketing. Course description. This is a very interesting course. We all have interest in advertising, and naturally we will cover different aspects of advertising. Studying AEM, Advertising and Event Management, introduces the scope and importance of advertising and event management. For any course, it's very important. First, we learn why we are studying this course. Similarly, with this course, I will give you some introduction where you are able to know the scope and importance of advertising in today's business world. Then, the textbook will cover the basic concepts and theoretical framework. I am a strong believer if wherever there is a formal education is there, you should have a textbook. The reason is because if you are discussing something or you are explaining anything, then you should have a documented source for that. Experiences are on having their own importance, but in academia, you should have references from where you quote and explains different theories. From that point of view, we have a textbook, and this time we are not only having one textbook, but I will say at least we have three different textbooks. And later on, I will explain why we have three textbooks instead of one. But definitely we have the textbook,
The reason is because if I think something, I miss something, or you want to know more on any aspect of explain, definition, theory, you can consult a proper textbook. Additional readings will supplement these theories and provide current thinking on key topics. There is no limit. You can read any book relating to the advertising or event management. I will give you a list of few books, but I am not going into the detail because the reason is sometimes we don't have enough time, so in just giving the list of the books is useless. I will quote you only those books that are relevant with our course, and you will find them very helpful. Case studies will allow us to apply these theories to real business environment. In business schools, we always emphasize on case studies. Case studies are basically a scenario, a real life scenario that we will explain, and then we'll find out the solution of the problem mentioned in the case studies. केस स्टडीज जितनी भी हैं ये सारी बहुत इम्पॉर्टेंट होती हैं. रीज़न ये है कि जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में जाएंगे तो नेचुरली यू विल फाइंड सो मैनी प्रॉब्लम्स इन योर कैरियर. प्रॉब्लम्स मीन्स कि एवरी डे यू हैव सो मैनी इश्यूज एंड बीइंग अ मैनेजर यू हैव टू सॉल्व दोज इश्यूज. ये जो केस स्टडीज होती हैं इसमें क्या होता है, इसमें भी एक स्नैरियो डिवेलप किया जाता है, एक प्रॉब्लम को डिस्कस किया जाता है, और उसके बाद आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं. उन ऑप्शंस के थ्रू आप ये चूज करते हैं कि इन हालात में, इन कंडीशंस में, कीपिंग इन माइंड द लिमिटेशंस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस, कीपिंग इन माइंड द अवेलेबल रिसोर्सेज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस, हाउ यू कैन फाइंड अ मोर अप्रोप्रिएट एंड बेस्ट सॉल्यूशन फॉर दैट पर्टिकुलर प्रॉब्लम. अब इस सारे के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में जाएं, उससे पहले आपको अंदाज़ा हो कि जब आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में, आपके प्रोफेशनल कैरियर में कोई भी प्रॉब्लम आएगी, कोई इश्यू अराइज होगा, तो आपने उसको कैसे टैकल करना है, आपने उस इश्यू को सॉल्व करते हुए किन किन बातों का ख्याल रखना है, आपने डिफरेंट चीज़ों को कैसे एनालाइज करना है, उस सारे के लिए ज़रूरी है कि आपको कुछ टेस्ट केस दिए जाएं. इस कोर्स में भी मैं कोशिश करूंगा कि छोटी छोटी केस स्टडीज़ आपको प्रेजेंट करूं, जहां पर फिर आपको पता चले कि इश्यूज़ किस तरह आते हैं और अच्छे मैनेजर्स और अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस उन इश्यूज़ को कैसे टैकल करती हैं. सो जब आपके सामने, जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में एंटर हों, यू आर वर्किंग एज ए मैनेजर, जब आपके सामने कोई प्रॉब्लम आए, इश्यूज आए, तो आपको प्रॉब्लम ना हो और आपको मालूम हो कि आपने इन इश्यूज को, इन प्रॉब्लम्स को किस तरह सॉल्व करना है. इसी तरह कोर्स ऑब्जेक्टिव्स की हम बात करेंगे. कोर्स ऑब्जेक्टिव में क्या है, जो फर्स्ट कोर्स ऑब्जेक्टिव है, that is to introduce students to the principles and basic concepts of the advertising and marketing communication process in a streamlined integrated marketing strategy. dekhen jab koi bhi course padha jata hai usme sabse pehli aur bunyadi cheez ye hai ki aapko uske concepts pata ho, uski terminology pata ho, जो लैंग्वेज यूज़ हो रही है उसका आपको बखूबी अंदाज़ा हो. इस कोर्स में भी हम कोशिश ये करेंगे कि आपको डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स से इंट्रोड्यूस करवाया जाए, आपको डिफरेंट टर्मिनोलॉजी एक्सप्लेन की जाए, और अल्टीमेटली यू आर एबल टू नो हाउ टू डील एंड प्रोफेशनली यूज़ ऑल दीज टर्मिनोलॉजीज. इसके अलावा एक और ऑब्जेक्टिव दैट वी वांट टू अचीव थ्रू दिस कोर्स इज टू प्रोवाइड एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ एडवर्टाइजिंग एंड इवेंट मैनेजमेंट एंड इट्स इन्फ्लुएंसेस ऑन अदर मार्केटिंग फंक्शंस एंड प्रमोशनल एक्टिविटीज.
देखिए, हम ये जो कोर्स पढ़ रहे हैं इसका नाम है एडवर्टाइजिंग एंड इवेंट मैनेजमेंट, लेकिन हम इस कोर्स को बाकी रेस्ट ऑफ द मार्केटिंग से सेपरेट नहीं कर सकते। ये बहुत ज़रूरी है कि हम इस कोर्स में एडवर्टाइजिंग और इवेंट मैनेजमेंट की डिटेल्स में जाएंगे, लेकिन साथ ही मैं कोशिश करूंगा कि इसको लिंक करें विद अदर मार्केटिंग एक्टिविटीज। सो एट द एंड ऑफ द डे you will not have any problem in adjusting advertising and even not event management knowledge with other marketing strategies. क्योंकि बाज़ औक़ात ये होता है कि हम एक चीज़ को लेकर चलते हैं और साथ बाकी चीज़ों को भूल जाते हैं। उससे क्या है कि ये सारी चीज़ें आपस में इंटरलिंक होती हैं। अगर आप सिर्फ एडवर्टाइजिंग पर ही कंसंट्रेट करेंगे और सपोज अगर आप बाकी जो मार्केटिंग मिक्स हैं, लाइक आपकी प्रोडक्ट है, आपकी प्राइसिंग स्ट्रेटजीज हैं, आपकी डिस्ट्रीब्यूशन है, उसको आप इनकॉर्पोरेट नहीं कर रहे या उसको लिंक नहीं कर रहे अपनी एडवर्टाइजिंग से, तो हो सकता है कि आप जो एडवर्टाइजिंग में ऑब्जेक्टिव अचीव करना चाह रहे हैं वो आपके रिजल्ट्स और ऑब्जेक्टिव जो हैं वो वैसे ना आए जैसे कि आप उसको प्लान कर रहे हैं। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप एडवर्टाइजिंग और इवेंट मैनेजमेंट को अदर मार्केटिंग एक्टिविटीज़ के साथ लेकर चलें। इसी तरह एक और ऑब्जेक्टिव जो हम अचीव करना चाह रहे हैं इस कोर्स में, दैट इज़ टू एनालाइज एंड वैल्यूएट द फास्ट चेंजिंग फील्ड ऑफ एडवर्टाइजिंग and promotion which affects global marketing society and economy. देखें, life बहुत fast हो गई है, चीज़ें बहुत तेज़ी से change हो रही हैं। marketing के मुतालिक तो हम वैसे भी कहते हैं कि it's a dynamic, it's not a static. जो काम आज हो रहे हैं, जो strategies आज use हो रही हैं, डेफिनेटली वो कल नहीं यूज़ होंगी, उनमें कोई ना कोई इम्प्रूवमेंट आएगी, उनमें कुछ ना कुछ चेंजेस करनी पड़ेंगी। इसी तरह जो एडवर्टाइजिंग की फील्ड है, आज जो एडवर्टाइजिंग है वो वैसी नहीं है जो आज से चंद साल पहले थी। सिमिलरली आज से चंद साल बाद जो अभी एडवर्टाइजिंग है वो वैसे नहीं होगी, क्योंकि एडवर्टाइजिंग की फील्ड में बहुत सारी चेंजेस आ रही हैं, न्यू मीडियाज़ आ रहे हैं, न्यू आपकी इनोवेशंस हो रही हैं। फिर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो सी है, दिस इज़ द इरा ऑफ इंटीग्रेशन, चीज़ों को कंबाइन किया जा रहा है और उसमें बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हो रही है। तो इसी तरह जो आपकी एडवर्टाइजिंग है या प्रमोशन है, अगर आप उसको भी चेंज नहीं करते with the change in technology, with the change in strategies, तो हो सकता है कि आपकी जो advertising और event management का जो knowledge है वो आपको उस तरह reward ना दे सके। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप current advertising और event management को देखें, और उसके अलावा ये भी देखें कि future में क्या changes हो रही हैं, future की directions क्या है, आप कैसे उन चीज़ों को जो न्यू डेवलपमेंट हो रही है, जो न्यू चेंजेस आ रही हैं, नई टेक्नोलॉजीज़, हर रोज़ कोई ना कोई नई टेक्नोलॉजी सामने आ जाती है, तो उसको आप कैसे इनकॉर्पोरेट करेंगे अपनी एडवर्टाइजिंग और इवेंट मैनेजमेंट के साथ। और नेचुरली ये जो चेंजेस आ रही हैं ये कोई लोकली नहीं है या सिर्फ हमारे पाकिस्तान में नहीं है, ये पूरी दुनिया में ये है। इसलिए हम ये कह रहे हैं कि आपकी जो ग्लोबल मार्केटिंग सोसाइटी और इकोनॉमी पे जो भी इम्पेक्ट है, आपको अपनी एडवर्टाइजिंग और इवेंट मैनेजमेंट को उसके साथ इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा। इसके अलावा एक और ऑब्जेक्टिव दैट वी वांट टू अचीव थ्रू दिस कोर्स इज टू डेवलप पॉजिटिव कम्युनिकेशन स्किल्स बाय एक्सटेंडिंग द मार्केटिंग कम्युनिकेशन अप्रोचेज एंड टेक्निक्स इनटू इफेक्टिव मार्केटिंग स्ट्रेटजी एंड प्रोग्राम्स which are necessary for communicating to target audiences. देखिए, एडवर्टाइजिंग बेसिकली क्या है, एडवर्टाइजिंग में आप कम्युनिकेट कर रहे होते हैं, आप अपना मैसेज जो है अपने टारगेट मार्केट के पास पहुंचा रहे होते हैं, और उसके लिए आप डिफरेंट टेक्निक यूज़ करते हैं,
आपकी कुछ लिमिटेशंस भी होती हैं, लिमिटेशंस ये होती हैं, बाज़ का सबसे बड़ा जो है आपका टाइम कंस्ट्रेंट होता है। देखिए अगर आप एक टीवीसी बना रहे हैं, टेलीविजन कमर्शियल, तो आप देखिए आपके पास चंद सेकंड्स होते हैं जिसमें आपने ना सिर्फ अपना मैसेज कम्युनिकेट करना होता है बल्कि आपने अपने कंज्यूमर को कन्विंस करना होता है, उसको मोटिवेट करना होता है, उसको इस चीज़ पर लाना होता है कि वो आपकी प्रोडक्ट को, आपके ब्रांड को वेटेज दे, उसको पसंद करें और उसको यूज़ करें। इसलिए एक और जो इम्पॉर्टेंट कंसिडरेशन है इस कोर्स में वो ये है कि आप मार्केटिंग कम्युनिकेशन की इम्पॉर्टेंस को समझें, आपको बखूबी अंदाज़ा हो कि मार्केटिंग कम्युनिकेशन क्या होती है। और सिमिलरली इफ़ यू वॉन्ट टू कम्युनिकेट विद योर टारगेट ऑडियंस, हाउ यू विल नाइसली कम्युनिकेट, उसके लिए क्या क्राइटेरिया है। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन या नाइस कम्युनिकेशन होती क्या है, उसकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। तो ये सारी चीज़ें जो सी हैं हम कोशिश करेंगे कि इस कोर्स में हम इनको कवर करें या एक सर्टन लेवल का आपको नॉलेज दिया जाए ताकि आपको समझ आ जाए कि कम्युनिकेशन होती क्या है। और अगर आप ब्रांड कम्युनिकेशन या मार्केटिंग कम्युनिकेशन से आप लिंक हैं तो आपने उसको कैसे यूज़ करना है। फिर उसके बाद एक और चीज़ जो सी लर्निंग आउटकम कि जब आप ये कोर्स कंप्लीट करेंगे तो आप में कौन से स्किल्स डेवलप हो जाएंगे या आप क्या चीज़ सीखेंगे। उसमें जो एक सबसे जो है बेसिक चीज़ वो आप सीखेंगे, दैट इज़ अंडरस्टैंडिंग द इम्पोर्टेंस ऑफ एडवर्टाइजिंग इन टूडेज हाईली कॉम्पिटिटिव बिजनेस इन्वायरमेंट। अभी भी आपको अंदाज़ा होगा, मैं ये नहीं कह रहा कि आपको नहीं अंदाज़ा कि एडवर्टाइजिंग कितनी इम्पॉर्टेंट है इन अ बिजनेस इन्वायरमेंट, लेकिन जब आप इस कोर्स को कंप्लीट करेंगे देन यू आर मोर अवेयर, यू हैव मोर नॉलेज, यू हैव बेटर अंडरस्टैंडिंग कि हाउ मच एडवर्टाइजिंग इज इम्पॉर्टेंट। नॉट ओनली द एडवर्टाइजिंग, इफेक्टिव कम्युनिकेशन कि हाउ यू कैन यूज एडवर्टाइजिंग बेटरली टू प्रमोट योर प्रोडक्ट्स। देखिए मैं ये नहीं कह रहा कि आपको ये पता चल जाएगा कि एडवर्टाइजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, वो तो शायद एक लेमैन वो भी समझता है कि एडवर्टाइजिंग के बगैर वो अपनी प्रोडक्ट को मार्केट नहीं कर सकता। लेकिन आपकी जो लर्निंग होगी वो ये है कि आप एडवर्टाइजिंग को कैसे इफेक्टिवली, हाउ नाइसली और इन अ बेटर वे यू कैन यूज योर रिसोर्सेज टू एडवर्टाइज योर प्रोडक्ट्स। तो ये जो है एक चीज़ आप इस कोर्स में ये सीखेंगे। इसके अलावा एक और जो लर्निंग आउटकम है दैट इज डिस्क्राइब अ रेंज ऑफ कॉमन एडवर्टाइजिंग स्ट्रेटजीज फॉर यूज विद ईच ऑफ द वेरियस मार्केटिंग टूल्स। फिर मैं आपको ये भी इस कोर्स में इंशाल्लाह हम कवर करेंगे कि डिफरेंट मार्केटिंग टूल्स हैं, उसमें डिफरेंट टूल्स के साथ आप एडवर्टाइजिंग को कैसे लिंक करेंगे कि आपका मैसेज जो है वो ज़्यादा इम्प्रेसिव हो जाए। देखिए एडवर्टाइजिंग हर कंपनी जो सी है उसको समझती है, हर कंपनी ये चाहती है कि वो एडवर्टाइज करें, एडवर्टाइजिंग बजट्स भी होते हैं, रिसोर्सेज भी होते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपके जो बजट्स हैं और जो मीडिया आप यूज़ करना चाह रहे हैं उसका कम्बिनेशन ऐसा होना चाहिए कि आपके रिजल्ट जो सी हैं वो ज़्यादा अच्छे आए। देखिए सपोज अगर आपके पास एडवर्टाइजिंग बजट्स की लिमिटेशन है तो इसका क्या मतलब है कि क्या आप एडवर्टाइज ना करें, आप फिर भी एडवर्टाइज करें। फिर यह है कि आपको चूज़ करना पड़ेगा कि आप कौन से मीडिया चैनल्स, कौन से आप एडवर्टाइजिंग के टूल्स यूज़ कर सकते हैं विद इन योर लिमिटेड बजट। इसी तरह अगर सपोज आपकी कंपनी के पास एडवर्टाइजिंग बजट का कोई इशू नहीं है, फिर यह है कि आप जो अवेलेबल डिफरेंट मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग टूल्स हैं उनका आप कौन सा मोस्ट अप्रोप्रिएट कॉम्बिनेशन चूज करें।
देखिए, हम सबको मालूम है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, आउटडोर एडवर्टाइजमेंट है, लेकिन उसमें से क्या अब आप सारे ही चैनल्स पे अपना एड चला दें? या रेडियोस के जितने भी स्टेशंस हैं उन सारों पे आप एडवर्टाइज कर दें? जितने भी न्यूज़पेपर्स हैं, जितने भी मैगजीन्स हैं उन सारों पे? और क्या ये सारे जो टीवी चैनल्स हैं, जो रेडियो स्टेशंस हैं, जो प्रिंट मीडिया है, आपके जो मैगजीन्स हैं, क्या वो सारे ही आपके टारगेट मार्केट के साथ मैच करते हैं? ऐसा नहीं है। तो अब ये कि कौन से चैनल्स पे आपको जाना पड़ेगा, कौन से प्रोग्राम को आपने सेलेक्ट करना है, उसमें आपका जो कम्बिनेशन है उसमें प्रोपोर्शन क्या होना चाहिए, अब ये जो सारे जितने भी हैं, दीज आर वेरी इम्पोर्टेंट डिसीजंस। और इसी ही पर बेस करता है अगर आप ये सारे डिसीजंस वाइजली लेंगे, सोच समझ कर लेंगे, प्रोफेशनली लेंगे, तो ना सिर्फ आप अपने एडवर्टाइजिंग बजट को इफेक्टिवली यूज करेंगे, बल्कि आप जो मीडियाज यूज कर रहे हैं उनका रिस्पॉन्स भी उससे कहीं बेहतर होगा। और यही डिफरेंस है एक अच्छे प्रोफेशनल मार्केटिंग मैनेजर में, क्योंकि वो उसको जब एडवर्टाइजिंग का नॉलेज होगा, उसको अपने टारगेट मार्केट का मालूम होगा, उसको मीडियाज़ की अंडरस्टैंडिंग होगी, उसको ये मालूम होगा कि उसकी अपनी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, वीकनेसेस क्या हैं, उसको ये पता होगा कि उसकी प्रोडक्ट जो सी है वो किस किस्म की है, उसको ये भी अंदाज़ा है कि उसकी जो टारगेट मार्केट है वो कैसी है, उसकी जो टारगेट मार्केट है वो कौन से प्रोग्राम्स देखती है, उसका लाइफस्टाइल क्या है, तो फिर वो उसके बाद एक बहुत अच्छा एडवर्टाइजिंग प्लान बनाएगा। अच्छा एडवर्टाइजिंग प्लान वो होता है कि जो आपकी टारगेट मार्केट को सही एड्रेस कर सके इन अ मोर इकोनॉमिकल वे। देखिए, एक ज़माना होता था कि आप एडवर्टाइजिंग या मार्केटिंग पे जितने मर्जी बजट खर्च कर दें, इवन विद इन द ऑर्गेनाइजेशन इतनी आपकी अकाउंटेबिलिटी नहीं होती थी, आपसे इतना पूछा नहीं जाता था कि आपने इतना एडवर्टाइजिंग बजट यूटिलाइज किया है और इसका रिस्पांस क्या आया। लेकिन आजकल हर चीज़ जो सी है वो अकाउंटेबल है। अगर आप एडवर्टाइजिंग पर स्पेंडिंग कर रहे हैं तो बीइंग अ मैनेजर आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा कि अगर हम ये कंपेन रन कर रहे हैं, हम ये एडवर्टाइजमेंट करेंगे या हमारी ये कंपेन ऑन एयर जाएगी तो हमें क्या फ़ायदा होगा, हमारी ब्रांड पर इसका क्या इम्पैक्ट होगा, हमारे मार्केट शेयर पे, हमारे रेवेन्यू पर। तो आपको ये सारी प्रोजेक्शंस जो सी हैं वो बतानी पड़ेंगी, आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा, तब जाकर आपकी मैनेजमेंट जो सी है आपको एडवर्टाइजिंग बजट देगी। तो ये सारी चीज़ें जो सी हैं बहुत ज़रूरी हैं, और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको डिफरेंट एडवर्टाइजिंग के टूल्स, मार्केटिंग टूल्स का बखूबी अंदाज़ा हो और आप उन्हें बहुत नाइसली इन अ कम्बिनेशन यूज़ कर सकें। इसके अलावा एक और लर्निंग आउटकम जो है, दैट इज रिकमेंड एंड जस्टिफाई एन अप्रोप्रिएट प्रमोशनल मिक्स स्ट्रेटजीज टू फॉर्म अ कोहेसिव ओवरऑल इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी फॉर ए गिवन मार्केटिंग टास्क और सिचुएशन। देखिए, यहाँ पर मैं एक वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन। और उससे पहले भी मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि दिस इज़ द एरा ऑफ इंटीग्रेशन। एडवर्टाइजिंग में हम क्या करते हैं, हम एक मैसेज को कम्युनिकेट कर रहे होते हैं। तो आजकल एडवर्टाइजिंग में ये बहुत ज़रूरी है कि जहाँ जहाँ से भी आप कोई भी कम्युनिकेशन कर रहे हो, आपकी सारी कम्युनिकेशन जो सी है वो सेम होनी चाहिए, इंटीग्रेटेड होनी चाहिए। ये नहीं है कि आपका एक मीडिया जो सा है वो कोई और बात कर रहे हैं, दूसरे मीडिया पे फिर कोई और चीज़ उस पर एडवर्टाइज हो रही है। अल्टीमेटली क्या है कि आपका वही टारगेट मार्केट है, वही कंज्यूमर है, जब उसको डिफरेंट मैसेजेस डिफरेंट मीडियाज़ के थ्रू मिलेगा तो पहली बात तो ये है कि उसने इम्प्रेस क्या होना है, वो और ज़्यादा कन्फ्यूज़ हो जाएगा।
तो आपने इस बात का खास तौर पे ख्याल रखना है कि आप जो मर्जी मीडिया यूज करें, आप जो मर्जी कम्युनिकेशन चैनल यूज करें, बट आपका मैसेज जो है वो सेम होना चाहिए। अगर आपका मैसेज सेम होगा और आप अपने टारगेट मार्केट को प्रॉपरली एड्रेस कर रहे हैं, तो उसका जो रिस्पांस है, उसका जो फीडबैक है, उसका जो इम्पैक्ट है, वो उससे कहीं बेहतर होगा। देखिए, एक बड़ी सिंपल सी बात करूंगा। एक ब्रांड है, उसका एक टीवीसी चल रहा है जिसमें वो कोई और मैसेज दे रहे हैं। लेट्स से वो प्राइसिंग की बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जी हमने अपनी प्राइस जो सी है वो रिड्यूस कर दी है और उस पर एक स्पेशल ऑफर आ गई है। उसके बाद आप उनकी वेबसाइट पे विजिट करते हैं, लेकिन वेबसाइट पर ऐसी कोई चीज़ नहीं होती और उस पर स्टिल वही पुरानी प्राइस डिस्प्ले हो रही है। फिर इसी तरह आप उनके क्या नाम है कॉल सेंटर में या कहीं कस्टमर सर्विसेज ऑफिस में या उनके किसी फ्रेंचाइज में जाते हैं और वहाँ पर जाके आप कहते हैं कि आपकी कोई ऑफर आई है जिसमें आपने प्राइस कम कर दी है, और वो आगे से आपको कह रहे हैं कि नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है, हमारे तो नोटिस में नहीं, हमारे पास तो वही पुरानी प्राइस है और हम उसी पर बेच रहे हैं। अब देखिए, एक कन्फ्यूजन क्रिएट हो गई और वो जो आपका जो मैसेज है वो उसकी वो इफेक्टिवनेस नहीं रही, क्योंकि आपने क्या किया है कि एक जगह पर एक मैसेज दे दिया और आपने बाकी जो आपके मीडियाज जो उनसे उसके साथ उसको लिंक ही नहीं किया। अब कंज्यूमर जब आपका मैसेज सुन के जब वो मार्केट में गया या उसने उसको एनालाइज करने की कोशिश की या उसने उसको वेरीफाई करने की कोशिश की फ्रॉम योर ऑफिशियल वेबसाइट, तो वहाँ पर ऐसी कोई बात नहीं थी। अब वो क्या है कि कंज्यूमर जो उनसे है वो कन्फ्यूज हो गया, और जब कंज्यूमर आपका कंफ्यूज हो गया तो ही विल नॉट टेक अ डिसीजन। और उसने डिसीजन क्या लेना है, उसने डिसीजन नेचुरली यही लेना है कि आपके प्रोडक्ट को बाय करे, आपके प्रोडक्ट को यूज करे या ना करे। अब क्या है कि आप एडवर्टाइज कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि आपका वही बात है कि आपका इंटीग्रेटेड कम्युनिकेशन मैसेज नहीं जा रहा, कंज्यूमर जो है वो कन्फ्यूज है, तो आपको रिजल्ट्स और फीडबैक वैसे नहीं आएगी जैसे कि आनी चाहिए। इसके अलावा एक और लर्निंग आउटकम जो है, दैट इज यूज एग्जाम्पल फ्रॉम करंट इवेंट्स एज वेल एज मोर फॉर्मल केस स्टडीज टू अप्लाई इलस्ट्रेट एंड डिस्कस डिफरेंट एडवर्टाइजिंग स्ट्रेटजीज। देखिए, ये सारा जो है ये बड़ा फॉर्मल वे ऑफ लर्निंग है, और स्पेशली आपके केस में तो ये और ज्यादा भी फॉर्मल हो जाता है क्योंकि इट्स अ पार्ट ऑफ डिस्टेंस लर्निंग। तो यहाँ पर मैं पूरी कोशिश करूँगा कि ड्यूरिंग द लेक्चर्स आई विल यूज सो मैनी एग्जाम्पल्स, आई ट्राई टू यूज सम रियल लाइफ केस स्टडीज, वेरी स्मॉल सिंपल केस स्टडीज, कि जहाँ पर आपको एक इशू या स्नैरियो बताया जाएगा और उसके बाद आपको बताया जाएगा कि ये कंपनी थी, इसका ये प्रॉब्लम था, उन्होंने ये काम किए और जिसके बाद उनके ये रिजल्ट्स आए। तो उससे ये हो जाएगा कि अगर आप कहीं पर उसी किस्म की सिचुएशन में आते हैं तो आपको बिल्कुल जीरो से आपको ये सोचना नहीं पड़ेगा कि अब हम क्या करें। आपके पास एक पहले ही से एग्जाम्पल होगी, वो एग्जाम्पल जो मोर और लेस आपके इसी किस्म के जो इश्यूज आप इनकाउंटर कर रहे हैं उसके साथ मैच कर रही है। अब उस कंपनी ने क्या डिसीजन लिया, उसी को सामने रख कर आप भी उन हालात में उन कंडीशंस में एक वैसा ही डिसीजन ले सकते हैं, और चांसेस यही हैं कि अगर उस कंपनी का जो डिसीजन था वो अगर इफेक्टिव रहा, उसका उन्हें फ़ायदा हुआ, और अगर आप भी उन्हीं तरीके से उसी ही जज्बे से उन्हीं कंडीशंस के साथ एक डिसीजन लेंगे तो आपके भी रिजल्ट वैसे ही आएंगे। इसके अलावा एक और लर्निंग आउटकम ये है कि डिस्कस की ट्रेंड्स इंपैक्टिंग ऑन द करंट प्रैक्टिसेस ऑफ एडवर्टाइजिंग। बहुत सारी चीजें, क्योंकि इसमें अगेन एंड अगेन हम एडवर्टाइजिंग के डिफरेंट एस्पेक्ट्स को डिस्कस करेंगे, तो जब ये कोर्स कंप्लीट होगा तो आपको बखूबी अंदाजा होगा कि जो करंट प्रैक्टिसेस हैं
वो क्या हो रही हैं, इससे पहले क्या था, अब इश्यूज़ क्या हैं, प्रॉब्लम्स क्या हैं, एडवर्टाइजिंग में कौन से चीज़ें जो सी हैं वो चेंज हो गई हैं, मुश्किल हो गई हैं, कहाँ से कौन सी इंफॉर्मेशन लेनी है, और ये सारी चीज़ें आपको कहाँ पे हेल्प करेंगी, ये सारी चीज़ें आपको हेल्प करेंगी आपके डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में जब आपने कोई भी डिसीजन लेना होगा। तो ये सारी नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, इंफॉर्मेशन आपको हेल्प करेगी। इसके अलावा एक और लर्निंग आउटकम दैट वी वांट टू अचीव आफ्टर फिनिशिंग दिस कोर्स इज क्रिटिकली थिंक अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ इफेक्टिव बिजनेस कम्युनिकेशन इन ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ मार्केटिंग मैनेजमेंट। देखिए, कम्युनिकेशन जो सी है ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। अगर आप अपना मैसेज ही प्रॉपरली कम्युनिकेट नहीं कर पाए तो सारी बात ही ख़त्म हो गई। देखिए, मैं आपको समझाना कुछ और चाह रहा हूँ और आप समझ कुछ और रहे हैं, तो उसका यह है कि सारा जो मकसद जो सा था वो ख़त्म हो गया। तो इस कोर्स में हम ये भी कोशिश करेंगे कि आपको एक ये भी चीज़ सिखाई जाए कि जब आप कोई भी बिज़नेस कम्युनिकेशन करें किसी भी यानी लेवल पर, तो उसमें आप कैसे क्लैरिटी ला सकते हैं, अपनी कम्युनिकेशन को कैसे इफ़ेक्टिव बना सकते हैं। क्योंकि जितनी आपकी कम्युनिकेशन क्लियर होगी, इफ़ेक्टिव होगी, उतना ही आपका रिस्पांस जो है वो बेटर होगा। देखिए, एडवर्टाइजिंग में भी क्या होता है, बड़ी सिंपल सी बात करूंगा क्योंकि मैं अगेन एंड अगेन यही बात कह रहा हूँ कि कम्युनिकेशन और क्लियर कम्युनिकेशन, इफेक्टिव कम्युनिकेशन। देखिए, बाज़ एड्स आते हैं, हमें उसमें समझ ही नहीं आती कि इस एड का मकसद क्या है। अब ये नहीं है कि वो जो कंपनी है उसको भी नहीं पता, बात यह है कि उनके पास तो यानी कि उनसे अगर आप पूछें तो वो आपको पूरी एक हिस्ट्री, बैकग्राउंड और बता देंगे कि जी इसकी बैकग्राउंड क्या थी और हम इसमें क्या मैसेज कम्युनिकेट करना चाह रहे थे और ये हमारी कौन सी टारगेट मार्केट के लिए है और उस टारगेट मार्केट को हम क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो उनका एडवर्टाइजमेंट है वो ये काम सारा नहीं कर रहा होता और कंज्यूमर जो है ही इज़ अनएबल टू अंडरस्टैंड कि व्हाट इज़ द मैसेज इन दिस एडवर्टाइजमेंट और इन अदर वर्ड्स ही विल नॉट बी एबल टू मोटिवेट हिमसेल्फ और समटाइम्स इवन ही इज नॉट एबल टू नो कि व्हाट इज़ द प्रोडक्ट। और ये किसी भी कंपनी के लिए, किसी भी एडवर्टाइजिंग मैसेज के लिए या कंपेन के लिए ये एक बहुत बड़ा फेलियर है कि आप एफर्ट्स भी कर रहे हैं, अपना मैसेज भी कम्युनिकेट कर रहे हैं, लेकिन आपका जो कंज्यूमर है या आपकी जो टारगेट मार्केट है वो आपके मैसेज को उस तरह परसीव नहीं कर रहे। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप भी इस चीज़ को रियलाइज़ करें तो आपने इन चीज़ों को कैसे ओवरकम करना है, आपने कैसे इन मिस्टेक्स और ब्लंडर से बचना है, वो सारी चीज़ें भी हम हर एक क्रिटिकल स्टेज पर डिस्कस करेंगे। और अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव यही है कि जब आप प्रोफेशनली कोई भी काम करें तो आपको पहले ही से मालूम हो कि आपने किन किन चीज़ों को अवॉइड करना है और किन किन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है और आपने अपने मैसेज को कैसे टेस्ट करना है और उसकी जो इफेक्टिवनेस है उसको कैसे आपने एवेल्यूएट करना है। अगेन वही हम डिस्कस करेंगे रिकमेंडेड बुक्स। मैंने शुरू में भी कहा था कि रिकमेंडेड बुक्स में मैंने कोशिश ये की है कि वही बुक्स आपको बताई जाएं जो कि इस कोर्स से रेलिवेंट हैं, जो मेरी असेसमेंट के मुताबिक आपके लिए इस लेवल पर बहुत अच्छी हैं। पहली रिकमेंडेड बुक जो सी है दैट इज़ प्रिंसिपल ऑफ एडवर्टाइजिंग एंड IMC बाई टॉम डंकन। It's basically second edition is available and it's published by one of the famous publishers McGraw-Hill Irwin. ये जो बुक है
ये इसलिए मैंने रिकमेंड की है कि इसमें अच्छी बात यह है कि इसने दोनों चीज़ों को, यानी एडवर्टाइजिंग और एडवर्टाइजिंग के साथ साथ इसने इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन दोनों को कंबाइन किया हुआ है। और थ्रू आउट बुक्स में इसने क्या है कि शुरू में इसने एक ओपनिंग केस स्टडी दी हुई होती है, एक यानी रियल लाइफ से एक केस जो है, और रेस्ट ऑफ द चैप्टर और जितना भी यानी कि वो जो है इंफॉर्मेशन वो सारी उससे रेलिवेंट होती है। तो इट ऑलवेज गिव यू अ वेरी गुड आइडिया कि शुरू में ही आपने केस स्टडी डिस्कस की, और केस स्टडी के बाद ये है कि आप उसके जितने भी उससे रिलेटेड एस्पेक्ट्स हैं उनको आप डिस्कस कर रहे हैं। और क्योंकि हमारा जो कोर्स है इसमें भी हम सिर्फ एडवर्टाइजिंग ही को एड्रेस नहीं कर रहे, हमारे पास इवेंट मैनेजमेंट भी है। तो जब हम इवेंट मैनेजमेंट को डिस्कस करने जाएंगे तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं सिर्फ एडवर्टाइजिंग और इवेंट मैनेजमेंट तक आपको लिमिटेड ना रखूं, क्योंकि ये दोनों चीज़ें तो हमने कवर करनी ही करनी है, लेकिन मैं आपको एडवर्टाइजिंग के साथ साथ पूरा इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन, जिस तरह इवेंट जो है एक उसका टूल है, तो मैं बाकी टूल्स के साथ भी आपको इंट्रोड्यूस करवाऊँ, ताकि आप एडवर्टाइजिंग और इन चीज़ों को एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम में देख सकें और वो हमेशा आपको हेल्प करेंगे। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक अच्छी बुक है, एक मैं इस बुक को रेफर करूँगा आपको। इसके अलावा एक और बुक है, दैट इज़ प्योरली ऑन इवेंट मैनेजमेंट, इवेंट मैनेजमेंट फॉर टूरिज्म कल्चरल बिजनेस एंड स्पोर्टिंग इवेंट्स बाय लिन वेंडर वैगन, ब्रेंडा आर कार्लोस, पब्लिश बाय पियर्सन प्रेंटिस हॉल। अगेन इट्स फ्रॉम अ वेरी गुड पब्लिशर, अगेन पियर्सन प्रेंटिस हॉल फेमस हैं, इनकी बुक्स भी बड़ी अच्छी बुक्स होती हैं। और जो दूसरी बुक है दैट इज प्योरली ऑन वन एस्पेक्ट एंड दैट इज इवेंट मैनेजमेंट, हम इसमें से भी कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे। फिर इसके अलावा जो तीसरी बुक आई एम गोइंग टू रिकमेंड यू, दैट इज प्योरली ऑन एडवर्टाइजिंग, एडवर्टाइजिंग प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिसेस बाय डब्ल्यू वेल्स, एस मोरियार्टी एंड जे बर्नर्ड, अगेन पब्लिश बाय प्रेंटिस हॉल इंटरनेशनल। पाकिस्तान में ज़्यादातर जहाँ जहाँ पर भी एडवर्टाइजिंग पढ़ाई जाती है वहाँ पर कोशिश की जाती है कि इसी बुक को एज ए रेफरेंस बुक यूज़ किया जाए, दैट इज़ एडवर्टाइजिंग प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिसेस। तो हम इस बुक को भी हम कंसल्ट करेंगे और इसमें से भी कुछ हम हेल्पफुल मटेरियल आपके सामने प्रेजेंट करेंगे, डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक और है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा शौक है इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन का और आप उसकी डेप्थ में जाना चाहते हैं, तब मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये भी एक अच्छी बुक है, इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन बाय डेविड पिक्टन एंड एमेंडा ब्रॉडरिक, पब्लिश बाय प्रेंटिस हॉल। ये चंद किताबें जो मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, लिस्ट तो बहुत लंबी है और मैं कभी भी आपसे ये नहीं कहूँगा कि आप इनके अलावा कोई और किताब ना पढ़ें, लेकिन हम लोग जो से इतने कोई बुक स्टडी करने के हम शौकीन नहीं हैं। अनफॉर्चुनेटली जो रीडिंग की जो हैबिट है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही है, स्पेशली जो स्टूडेंट्स जो से उनकी कोशिश होती है कि जी नोट्स मिल जाएं, शॉर्टकट्स मिल जाएं, कम से कम पढ़ना पड़े, और स्पेशली जो से बुक्स पढ़ने से वो अवॉइड करते हैं। नो डाउट मैं इस चीज़ को भी यानी कि अंडरस्टैंड करता हूँ कि मोस्टली बुक्स जो सी हैं वो हमारे कॉन्टेक्स्ट में नहीं लिखी जाती, इसलिए जब कभी स्टूडेंट उनको पढ़ने की कोशिश भी करते हैं तो उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, क्योंकि वो जो स्नैरियो डेवलप किया जाता है, जो चीज़ें डिस्कस हो रही होती हैं, वो बाज़ अवकात आपकी जो कल्चरल या बिजनेस या आपकी जो सोशल या आपकी जो बिजनेस प्रैक्टिसेस हैं उनके साथ मैच नहीं कर रही होती। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हमें बुक्स नहीं पढ़नी चाहिए, हम उनको इनकॉर्पोरेट ज़रूर कर सकते हैं, या हम ये कर सकते हैं कि हम उनको इस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ें कि वो लोग अगर ये चीज़ ऐसे कर रहे हैं तो हमारे यहाँ पर वही चीज़ कैसे हो रही है। तो वी कैन मेक अ कंपेरिजन कि सपोज
if the book is written from the American perspective or the European perspective, we go through the books, we understand their concepts, and at the same times we also see how we are doing the same thing in our own country, Pakistan. So we make a comparison, और उस comparison में हम देखें कि क्या जो यहाँ पे हम practices कर रहे हैं वो बेहतर हैं या वहाँ की practices बेहतर हैं। फिर जो भी practices बेहतर हैं उनको हम या तो हम उनको blend करें या जो भी practices comparatively better उसको adopt किया जाए। इसलिए ये recommended books हैं। इसके अलावा कोई मैं आपको ये नहीं कह रहा कि जी इसके अलावा आप कोई और बुक नहीं पढ़ सकते। आप कोई भी बुक, अच्छी बुक जो सी एडवर्टाइजिंग पे आप उसको पढ़ें, आप मार्केटिंग की कोई भी अच्छी सी बुक पढ़ें, आप इवेंट मैनेजमेंट की कोई भी बुक पढ़ें, आप मैगजीन्स पढ़ें, आप जर्नल्स पढ़ें, इवन इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन पर बेशुमार बुक्स हैं, आप उनको स्टडी करें। सो देयर इज़ नो लिमिट, बट आई अप्रिशिएट कि इफ़ यू ऑल्सो गो थ्रू दीज बुक्स। Otherwise, naturally, I will bring and extract material from these books and definitely present for you. Teaching methodology. My teaching methodology is very simple. My basic teaching philosophy for this course is to blend the theory and practice of advertising, event management, and integrated marketing communication in a comfortable, sportive, easy language that promotes active learning. देखिए, मैंने जैसे शुरू में अपने आप को इंट्रोड्यूस करवा रहा था, मैंने आपको बताया कि मेरे पास कॉर्पोरेट सेक्टर का भी एक्सपीरियंस है और मैं काफ़ी सालों से टीचिंग भी कर रहा हूँ, तो मुझे मालूम है कि कॉर्पोरेट सेक्टर में क्या होता है। आपकी जो बुक्स हैं, थ्योरीज हैं, या आपका जो टेक्स्ट नॉलेज है वो आपको क्या कहता है। तो मैं क्या करूंगा, मैं कोशिश करूंगा कि दोनों का एक बहुत फाइन ब्लेंड बनाऊं, जिसमें कि कुछ एक्सपीरियंसेस भी शामिल हों, कुछ आपकी जो प्योरली जो थ्योरी है उसको भी हम डिस्कस करें, क्योंकि थ्योरी के बगैर भी सर्वाइवल नहीं है और एक्सपीरियंस के बगैर भी आपका सर्वाइवल नहीं है। तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं दोनों चीज़ों को, यानी थ्योरी और प्रैक्टिस, दोनों का एक फाइन ब्लेंड करूं और आपके सामने प्रेजेंट करूं। और उसके अलावा मेरी एक और भी कोशिश होगी कि मैं उसको जितनी इजी, आसान लैंग्वेज में आपके सामने प्रेजेंट करूं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं ग्राफिक्स यूज़ करूं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके साथ वीडियोस शेयर करूं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके साथ केस स्टडीज़ लेकर आऊँ। वो वाली केस स्टडीज़ नहीं कि जो बहुत ज़्यादा यानी कि कॉम्प्लिकेटेड या बहुत यानी डेप्थ में हो, सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड केस स्टडीज़ के जहाँ पर एक सिनेरियो हो, एक इश्यू हो और फौरी तौर पर उसको एक्सप्लेन करें और साथ ही आपको ये बता दिया जाए कि इस केस स्टडी में ये इशू, ये प्रॉब्लम था, ये इनकी लिमिटेशन थी, ये इनके पास रिसोर्स थे और इन्होंने इसको कैसे सॉल्व किया। तो इसलिए वो टीचिंग मेथोडोलॉजी इतनी कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, वही है सिंपल, कंफर्टेबल, स्पोर्टिव, इजी लैंग्वेज, और इंशाल्लाह यू विल नॉट हैव एनी प्रॉब्लम एंड यू विल डेफिनेटली एंजॉय दिस कोर्स। असेसमेंट क्राइटेरिया, क्योंकि फॉर्मल लर्निंग है, इसमें नेचुरली आपको लेक्चर्स दिए जाएंगे, उसके बाद आपकी असेसमेंट की जाएगी। असेसमेंट के सिलसिले में एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, लेकिन अगर यूनिवर्सिटी किसी किस्म की किसी भी स्टेज पर अगर कोई चेंजेस करती है तो वो वही इफ़ेक्टिव होगा। मैं सिर्फ इस कोर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस कर रहा हूँ, लेकिन अगर किसी स्टेज पर यूनिवर्सिटी मैनेजमेंट कोई चेंजेस करती है तो आपने उसको इनकॉर्पोरेट करना है, उसको अंडरस्टैंड करना है। नॉर्मली क्या है कि किसी भी कोर्स के असेसमेंट के लिए हम असाइनमेंट्स यूज़ करते हैं, जहां पर आपको सर्टन असाइनमेंट्स दी जाएंगी और आपने वो करनी है। रीज़न क्या है कि आपने कितना सीखा, क्या सीखा, और अगर आपने कुछ सीखा है तो आप उसको कैसे इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं।
तो इस कोर्स में आपके पास तकरीबन 4 असाइनमेंट्स होंगी जिनकी टोटल वेटेज जो है वो तकरीबन 10% के करीब है। इसी तरह क्विज़ेज़ होंगे, अगेन आपके 4 क्विज़ेज़ होंगे और उनकी टोटल वेटेज जो है वो 10% होगी। क्विज़ेज अगेन इट कैन बी एमसीक्यूज, फिलिंग द ब्लैंक्स, कुछ भी हो सकता है। ज़्यादा चांसेस यही हैं कि आपके पास एमसीक्यूज आएंगे, और अगर आपने कोर्स को पढ़ा हुआ है, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, तो आपको इन क्विज़ेज में कोई प्रॉब्लम, कोई इशू नहीं आएगा। इसके अलावा ग्रेड डिस्कशंस टॉपिक्स हैं वो भी 4 हैं, और इसकी वेटेज जो है वो 5% के करीब है। फिर आपके कुछ फॉर्मल एग्ज़ाम हैं जिसमें आपके फर्स्ट सेशनल हैं जिसकी वेटेज 10% है, और उसके बाद आपके सेकंड सेशनल होते हैं जिसकी वेटेज 15% है, और एंड ऑफ द सेमेस्टर जब हम ये कोर्स कंप्लीट करेंगे आपका एक फाइनल एग्ज़ाम होगा जिसकी वेटेज है वो 50% है। तो ये एक बेसिक असेसमेंट क्राइटेरिया है, लेकिन अगेन योर असेसमेंट एंड फाइनल ग्रेड विल बी बेस्ड एज पर यूनिवर्सिटी एग्जिस्टिंग रूल। यूनिवर्सिटी के जो भी, यानी जब आप स्टेज पे पहुंचेंगे, उनके जो भी रूल्स रेगुलेशंस हैं उनको आपने फॉलो करना है। डिसऑनेस्ट प्रैक्टिस एंड प्लेजरिज्म, क्योंकि आज हमारा इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, हम एक नया कोर्स स्टार्ट करने चाह रहे हैं, तो मैं ये भी चाहूँगा कि मैं आपके साथ ये चीज़ भी शेयर करूँ कि आपको मालूम होना चाहिए कि एकेडमिया में डिसऑनेस्टी एंड प्लेजरिज्म की क्या डेफिनेशन है। प्लेजरिज्म इज अ फॉर्म ऑफ डिसऑनेस्ट प्रैक्टिस। प्लेजरिज्म इज डिफाइंड एज कॉपिंग और पैराफ्रेजिंग एन अदर्स वर्क whether intentionally or through failure to take proper care and presenting it as one's own. देखिए, एकेडमिया में सबसे बड़ा क्राइम जो है दैट इज प्लेजरिज्म। प्लेजरिज्म मीन्स कि काम किसी और का है और क्रेडिट आप लेने की कोशिश कर रहे हैं। और आम जिंदगी में आप ये समझ लें कि जिस तरह एक चोरी होती है, चीज़ किसी और की होती है, उसको उठा कोई और लेता है, और उसको किसी भी सिविलाइज सोसाइटी में चोरी को अच्छा नहीं समझा जाता। सिमिलरली आपकी फॉर्मल एजुकेशन या आपके एकेडमिया में प्लेजरिज्म जो है, इसकी मोर और लेस वही एक्सप्लेनेशन है जो कि आपकी आम जिंदगी में, जिसको हम कहते हैं चोरी करना। अब जहाँ तक बात है कि प्लेजरिज्म में, अगर मैं ये कह दूँ कि मुझे इस चीज़ का मालूम नहीं था और ये मेरे नोटिस में नहीं थी या ऐसा नहीं था वैसा नहीं था, तो अगेन आप उससे बरी जुमा नहीं हो सकते। रीज़न ये है कि ये आपकी रिक्वायरमेंट है कि आप उसको चेक करें, आप देखें कि ये जो मटीरियल है या जो इंफॉर्मेशन है आप प्रेजेंट करने जा रहे हैं, क्या ये आपका अपना काम है। अगर तो आपका अपना काम है तो फिर तो अच्छी बात है, लेकिन अगर ये आपका अपना काम नहीं है, ये किसी और का काम है, तो फिर प्लीज़ उसको एक्नॉलेज करें, उसको वेटेज दें, उसका नाम मेंशन करें और उसका क्रेडिट खुद लेने की कोशिश ना करें। अनफॉर्चुनेटली अभी क्योंकि इंटरनेट ही रहा है, गूगल है, हम लोग इसको बहुत इजी समझते हैं कि जी गूगल पे सर्च कर लें, डाउनलोड कर लें, थोड़ी सी उसमें चेंजेस की, मॉडिफिकेशन की और उसको अपने नाम से प्रेजेंट कर दिया। दिस इज़ रॉन्ग। काम जिसका है, जिसने मेहनत की है, उसको एक्नॉलेज करना चाहिए, उसके आप रेफरेंसेस दें, बिब्लियोग्राफी में उसको मेंशन करें, उसके प्रॉपर उसका तरीकाकार है, रेफरेंसिंग का भी तरीकाकार है, बिब्लियोग्राफी का भी तरीकाकार है, तो आपको ये सारी चीज़ें मालूम होनी चाहिए। और आपने ऐसा कोई काम नहीं करना जहाँ पर ये बात सामने आए कि आपका जो काम है इट बेस्ड ऑन डिसऑनेस्टी और प्लेजरिज्म। इन प्रैक्टिस दिस मींस प्लेजरिज्म इंक्लूड्स एनी अटेम्प्ट इन एनी पीस ऑफ सबमिटेड वर्क टू प्रेजेंट एज वंस ओन वर्क द वर्क ऑफ अनदर वेदर ऑफ अनदर स्टूडेंट और पब्लिश अथॉरिटी। यानी वही उसने बात की है सिंपल सी कि जी काम किसी और का है, क्रेडिट आप लेने की कोशिश कर रहे हैं। अब आप सोचें, थोड़ी सी देर के लिए सोचें,
कि किसी चीज पे आपने मेहनत की है, कोई काम आपने किया हो और आपके काम को कोई और प्रेजेंट कर ले या कोई और उसका क्रेडिट लेने की कोशिश करे, तो आपको क्या फीलिंग आएगी? जैसे हमारे डेली लाइफ में होता है, बाज़ात एक काम हमने किया होता है लेकिन हमारे सामने ही कोई और उसका क्रेडिट ले रहा होता है, और उस टाइम हमारी जो हालत होती है वो हमें ही मालूम है। इसी तरह प्लेजरिज्म भी यही है कि काम किसी और का है, मेहनत किसी और ने की है, और अब आप क्या कह रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि नहीं जी ये मेरा काम है, इस पर मैंने मेहनत की है, ये सर्च मैंने की है, ये पेपर मैंने लिखा है, ये असाइनमेंट मेरी है। हालांकि ऐसी बात नहीं होती और करने वाले को भी मालूम होता है, लेकिन वो जानबूझकर उसका क्रेडिट उसके एक्चुअल जो ऑनर है, ऑथर है, उसको नहीं दे रहा होता, तो इसलिए इसको अच्छा नहीं समझा जाता है। अब ये कि इसका होता क्या है, एनी स्टूडेंट फाउंड रिस्पॉन्सिबल फॉर प्लेजरिज्म शैल बी सब्जेक्ट टू पेनल्टीज। देखें, जब कोई भी गलत काम होता है तो फिर उसकी सजा तो होती है, तो इसी तरह प्लेजरिज्म भी जो है इसकी भी, इस पर भी पेनल्टीज हैं, जिसमें क्या है कि इंक्लूडिंग डिडक्शन ऑफ मार्क्स, बाज़ात क्योंकि वो आपका काम नहीं है तो आपको उसका कोई क्रेडिट नहीं मिलता, और वो क्रेडिट ना मिलने का मतलब ये है कि आपको जो मार्क्स होते हैं वो उतने ही जितना कि आपको प्लेजरिज्म है उतने ही डिडक्ट कर लिए जाते हैं, और अ जीरो ग्रेड फॉर द कोर्स। और अगर आपका सारा ही काम जो है प्लेजरिज्म या डिसऑनेस्टी पर बेस्ड है तो फिर नेचुरली आपके मार्क्स और ग्रेड भी वैसे ही आएंगे, क्योंकि ये आपका काम नहीं है, आपने कुछ नहीं किया, और जब आपने कुछ नहीं किया, आपका कोई काम नहीं है, तो आपका ग्रेड भी फिर नंबर तो फिर उसके वो गोल मटोल जीरो ही आएंगे, और जीरो के अगेंस्ट जो ग्रेड बनता होगा फिर वही ग्रेड मिलेगा। इसलिए आपने पूरी कोशिश करनी है कि आपने किसी किस्म का प्लेजरिज्म और डिसऑनेस्टी नहीं दिखानी, और आपने मेहनत से काम करना है, सीखना है, और आपने खुद कोशिश करनी है। कोर्स आउटलाइन, इस कोर्स में हम कोशिश करेंगे कि ये सारे टॉपिक्स जो से हैं उसको हम कवर करें। जैसे आज अभी यानी इस कोर्स आउटलाइन के बाद जो हम एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करेंगे, दैट इज यूजिंग एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशन टू बिल्ड ब्रांड्स। इसके अलावा नेक्स्ट जो आपका लेक्चर होगा उसमें हम डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्शन टू एडवर्टाइजिंग, फिर उसके अलावा एडवर्टाइजिंग रोल इन मार्केटिंग, फिर उसके अलावा हाउ एडवर्टाइजिंग वर्क्स, फिर उसके अलावा स्ट्रेटजिक प्लानिंग, प्रिंट एंड आउट ऑफ होम मीडिया हम उसको डिस्कस करेंगे, इंटरेक्टिव एंड ऑल्टरनेटिव मीडिया, फिर एडवर्टाइजिंग पार्टनर्स एंड इंडस्ट्री ऑर्गेनाइजेशन, इट्स अगेन वेरी इंपॉर्टेंट कि यू शुड नो टू होम यू आर गोइंग टू वर्क। नेक्स्ट, हाउ ब्रांड कम्युनिकेशन वर्क्स, ये कम्युनिकेशन होती क्या है और ये कैसे काम करती है, मीडिया प्लानिंग एंड बाइंग। देखिए, इतने मीडियाज़ हैं तो आप उसमें से कैसे मीडिया को प्लान करेंगे, आप उन मीडियाज़ को कैसे बाई करेंगे, ये सारी चीज़ें जो सी हैं आप इस कोर्स में सीखेंगे। फिर उसके अलावा क्रिएटिव मैसेज स्ट्रेटजीज, देखिए क्रिएटिविटी जो सी है दैट इज़ द एसेंस ऑफ एडवर्टाइजिंग, वही बात जो आप एक बड़े आराम से सिंपल तरीके से कह सकते हैं, अगर आप उसी बात को मोर क्रिएटिव वे में करेंगे तो इट विल गिव अ मोर इम्पैक्ट, और आपकी जो रिस्पॉन्स है, आपका फीडबैक जो है वो कहीं उससे बेहतर होगा, जो वही बात अगर आप बिल्कुल सिंपल और आसान तरीके से अगर प्रेजेंट कर रहे हैं। द इंटरनेट एंड इंटरेक्टिविटी, क्योंकि आजकल इंटरनेट के बगैर कुछ भी नहीं होता, इंटरनेट के बगैर हमारे सर्वाइवल भी नहीं है, तो हम उसको भी डिस्कस करेंगे कि हम एडवर्टाइजिंग में इंटरनेट को कैसे इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, कैसे हम उसका एडवांटेज ले सकते हैं। फिर उसके अलावा एडवर्टाइजिंग एंड आईएमसी मीडिया प्लानिंग, हम उस पर भी डिस्कस करेंगे, कंज्यूमर सेल्स प्रमोशंस एंड पैकेजिंग, ये जितने भी टूल्स हैं हम उनको डिस्कस करेंगे, पब्लिक रिलेशंस एंड ब्रांड पब्लिसिटी एंड डायरेक्ट मार्केटिंग, द डायलॉग बिल्डर, ये सारे क्या हैं, ये आपके इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन या मार्केटिंग कम्युनिकेशन के टूल्स हैं, और नेचुरली वी हैव फ्यू टॉपिक्स ऑन इवेंट मैनेजमेंट। सो दीज आर जस्ट द टॉपिक्स दैट वी इंशाल्लाह कवर इन दिस कोर्स।
Now we are entering in the third part of today's lecture. जैसे मैंने शुरू में कहा था कि first part में मैं आपको अपना introduction दूंगा, second part में हम course को थोड़ा सा समझेंगे कि मेरी आपसे क्या expectations हैं, हम इस course को कैसे लेकर चलेंगे, और third part में आपको थोड़ा सा idea देना है कि advertising and promotion जो है ये क्या चीज़ है. So in this lecture, using advertising and promotion to build brands. देखिए, हम marketing में हमेशा ये कहते हैं कि always establish brands. आपने भी कहीं ना कहीं अपने किसी previous course में ये बात सुनी होगी या समझी होगी कि जी product की बजाय आप brands establish करें. अब यहाँ पर एक question आता है ज़हन में कि हम क्यों emphasize करते हैं, हम क्यों encourage करते हैं, हम क्यों कहते हैं कि जी brands बनाएं, brand establish करें. The reason is because you can get more premium on brands. देखें, कोई भी आप brand देख लें, Apple का आप phone देख लें, smartphone, क्या वही features आपको किसी और phone में नहीं मिलते? मिलते हैं, लेकिन जो प्राइस आप एप्पल स्मार्टफोन या आईफोन्स को पे करते हैं वो आप उस फोन को नहीं पे कर रहे होते. अब ये जो एक्स्ट्रा आप अमाउंट जो पे कर रहे हैं, दैट इज बेसिकली द प्रीमियम, द पावर ऑफ दैट ब्रांड. वो सिंपल से चीज पे आ जाते हैं. देखें, लिवाइस की जो जीन्स हैं उसकी जो प्राइस है, आपको वही जीन जो सी है उसी क्वालिटी की उससे कम प्राइस पर मिल सकती है, लेकिन वो लिवाइस का ब्रांड नहीं होगा. जब आप लिवाइस के ब्रांड के साथ कोई भी चीज़ खरीदना चाहेंगे तो आपको उस लिवाइस ब्रांड की कीमत पे करनी पड़ेगी. इसलिए हम कहते हैं कि जी ब्रांड एस्टेब्लिश करें. अब यहाँ पर जो आज हम चीज़ डिस्कस करने चाह रहे हैं वो यही है कि हम एडवर्टाइजिंग और प्रमोशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे वो हमारी ब्रांड को हेल्प कर सकती है, असिस्ट कर सकती है. तो हमारा जो आज का जो छोटा सा लेक्चर है उसमें हम एक डिस्कशन स्टार्ट करने जा रहे हैं कि ओल्ड वर्ल्ड एंड द न्यू वर्ल्ड ऑफ द एडवर्टाइजिंग. देखिए, एडवर्टाइजिंग की एक यानी कि पहले क्या होता रहा है, अब क्या हो रहा है, और थोड़ा सा आपको आइडिया देना है कि आगे फ्यूचर इसका क्या है. तो हम अभी यही चीज़ डिस्कस करें कि वी विल मेक अ कंपैरिजन ऑफ ओल्ड वर्ल्ड ऑफ द एडवर्टाइजिंग एंड द न्यू वर्ल्ड ऑफ द एडवर्टाइजिंग. न्यू वर्ल्ड ऑफ द एडवर्टाइजिंग मीन्स कि वट आर द करंट प्रैक्टिसेस, वट आर द एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम एडवर्टाइजिंग नाउअडेज. इसके अलावा एक और जो चीज़ है जो हम डिस्कस करना चाहेंगे वो जैसे मैंने आपसे कहा था कि ऑफ एंड ऑन हम डिफरेंट केसेस को डिस्कस करेंगे. तो यहाँ पर भी हम एक ओपनिंग केस ऑफ एफलॉक, एफलॉक जो है एक कंपनी का नाम है, मैं आपको उसकी इंट्रोडक्शन दूंगा लेटर ऑन, तो उसका हम केस डिस्कस करेंगे और वो क्या है, क्यों है, वो सारी चीज़ें वो आज हम डिस्कस करेंगे. इसके अलावा एक सिंपल सी चीज़ कि व्हाट इज़ अ ब्रांड, मैंने भी डिस्कस भी किया है कि ब्रांड क्या है, फिर हम इसको थोड़ा सा रिव्यू करेंगे ताकि आपको मालूम हो जाए कि ब्रांड क्या होते हैं और हम क्यों उस पर एम्फेसाइज करते हैं. फिर इसी तरह मैं आज ये भी चाहूँगा कि थोड़ा सा हम डिस्कशन कर लें फॉर्मली कि जहाँ पर हम मार्केटिंग कम्युनिकेशन को एड्रेस करें कि व्हाट इज़ मार्केटिंग कम्युनिकेशन. सो दीज आर द फ्यू टॉपिक्स दैट वी आर कवरिंग टूडे. The first है that is changing world of advertising. इसमें हम पहले discuss करेंगे जी old world में क्या था, फिर उसके साथ ही हम एक comparison करेंगे कि new world में क्या हो रहा है. Old world of advertising and new world of advertising. Old world में क्या था, talking at consumers. देखिए, उसमें क्या था कि आप बस अपना message communicate करते रहते हैं रिगार्डलेस के जी उसका क्या इम्पैक्ट या कंज्यूमर्स के मुतल्लिक क्या सोच रहा है. ऐसी कोई बात नहीं होती थी, वन वे कम्युनिकेशन होती थी. जैसे आपने टीवी में ऐड दे दिया, अब आपको नहीं पता, आपने प्रिंट मीडिया में ऐड दे दिया, वो है आपने कुछ और है, यानी कि आप अपनी बात करते जा रहे हैं और आपको ये बिल्कुल अंदाज़ा नहीं कि कंज्यूमर जो है वो उसकी क्या फीडबैक है या वो क्या सोच रहा है. उसके मुकाबले में न्यू वर्ल्ड ऑफ एडवर्टाइजिंग में क्या है,
राइट साइड पे जो आपको नजर आ रहा है, टू वे डायलॉग विद कंज्यूमर्स। अब एडवर्टाइजिंग में क्या है कि कंपनीज आर एम्फेसाइजिंग मोर ऑन इंटरेक्टिव सेशन विद द कंज्यूमर्स। वो दिन गए कि जी बस आप ही बात कर रहे हो और आपको पता नहीं कंज्यूमर। अब आप ये कहते हैं कि जी हम कम बोलें और कंज्यूमर हमें ज्यादा बताए, वो क्या चाहता है, उसकी फीडबैक क्या है, उसके इश्यूज क्या हैं, उसकी एक्सपेक्टेशंस क्या है। देखिए मार्केटिंग जो है, मैं हमेशा कहता हूँ कि मार्केटिंग स्टार्ट ऑन द कंज्यूमर एंड इट्स एंड्स ऑन द कंज्यूमर। देखिए स्टार्ट भी कंज्यूमर से ही होती है कि आपको कंज्यूमर की वांट्स एंड नीड्स को अंडरस्टैंड करना होता है, और ख़त्म भी कंज्यूमर पे होती है। कैसे ख़त्म होती है कि आपने उसकी जो वांट्स और नीड्स है उसको आपने फुलफिल करना होता है इन अ मोर अप्रोप्रिएट वे। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको मालूम हो कि कंज्यूमर क्या सोच रहा है, कंज्यूमर क्या चाह रहा है। तो उसके लिए ओल्ड वर्ल्ड में सिर्फ वन वे कम्युनिकेशन होती थी, अब न्यू वर्ल्ड में हम कोशिश करते हैं कि हमारा इंटरेक्टिव सेशन हो, कि वेयर वी आर एबल टू नो कि व्हाट इज इनसाइड द माइंड ऑफ द कंज्यूमर। क्योंकि जब हमें पता होगा, हम कंज्यूमर को अंडरस्टैंड करेंगे, देन वी विल बी इन अ बेटर पोजिशन टू अकोमोडेट हिम। इसी तरह एक और चीज, फोकस ऑन विनिंग न्यू कस्टमर्स। पहले क्या था, ये बस कस्टमर्स बना लें, कस्टमर्स बना लें, कि जी हमारे इतने कस्टमर्स हो गए, हमारे इतने कस्टमर्स हो गए। तो एम्फेसिस ऑन इंक्रीजिंग कस्टमर्स। अब क्या है कि अब उसके मुकाबले में यह है कि फोकस ऑन बिल्डिंग लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप विद कंज्यूमर्स। ये नहीं कि रिटेन करें, ये नहीं कि आपने कंज्यूमर बना लिए और आपका पता चल रहा है जी कस्टमर्स जो हैं वो आपसे सेटिस्फाइड नहीं है, तो आप ये कह रहे हैं हमारे इतने मिलियन हो गए, इतने हजार हो गए, इतने लाख हमारे कस्टमर्स हो गए, लेकिन पता चले गए जी वो आज हैं, कल को सारे किसी और के साथ चले गए। तो अभी क्या है कि आप रिलेशनशिप डेवलप करते हैं। रिलेशनशिप डेवलप करने का मतलब ये है कि आप कोशिश ये करते हैं कि वो आप ही की प्रोडक्ट्स खरीदें, आप ही के साथ रहें, आप ही को बिजनेस दें। देखिए कस्टमर बना लेना तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो कस्टमर जो है वो प्रोडक्टिव कस्टमर नहीं है, वो आपकी प्रोडक्ट को नहीं खरीद रहा या उस तरह नहीं यूज कर रहा है जिस तरह के उसका यूसेज है। तो ये सारी चीजें जो है बहुत इंपॉर्टेंट है कि न्यू वर्ल्ड में हम कहते हैं कि फोकस ऑन बिल्डिंग लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप विद कंज्यूमर्स, कि कंज्यूमर्स को आप लंबे अरसे तक अपने साथ रखें। एक तो ये है कि ओवर द ईयर्स आपका रेवन्यू बढ़ेगा, दूसरा जब वो आपके साथ लॉयल्टी शो करेंगे इसका मतलब है कि वो किसी और की प्रोडक्ट नहीं खरीदेंगे। इसी तरह ओल्ड वर्ल्ड में क्या था, मार्केटर्स रिलाइड प्राइमरीली ऑन एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशंस। बस यही होता था कि जी आपने प्रोडक्ट लॉन्च करनी, आज टीवी में ऐड दे दें, अखबार में ऐड दे दें, बस सिंपल। तो आजकल क्या है, आजकल हम ये कहते हैं मार्केटर्स यूज एंड कोऑर्डिनेट मैनी डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन विद कंज्यूमर्स। अभी यही नहीं है, इसके अलावा भी आपके और बहुत सारे हैं। जैसे इस कोर्स में भी हम इवेंट मैनेजमेंट को पढ़ रहे हैं, इसके अलावा आपकी क्या नाम है सेल्स प्रमोशंस हो सकती है, आपकी पब्लिसिटी आपकी हो सकती है, आपकी कस्टमर सर्विसेज हैं। तो सिर्फ यही नहीं है कि आपने सिर्फ एडवर्टाइज कर दिया और उसके बाद आप कहेंगे जी इट्स इनफ और हमारा काम हो गया, नहीं, बल्कि आपने उसके अलावा जो डिफरेंट टूल्स हैं आपने उनको भी यूज करना होता है। अच्छा, ओप्टिंग केस जो है ये एक कंपनी है एफ्लैक के नाम से, अमेरिका में एग्जिस्ट करती है। एफ्लैक जो है ये तीन भाई थे, उन्होंने मिलकर ये कंपनी बनाई थी और बेसिकली क्या करते थे, ये सप्लीमेंट हेल्थ इंश्योरेंस देते थे। सप्लीमेंट हेल्थ इंश्योरेंस का मतलब ये है कि ये उस एरियाज में हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड करते थे जहां पर के कोई क्रिटिकल इंजरीज हैं नॉर्मली, यानी कि आपकी ऑनकोलॉजी से रिलेटेड, कैंसर से रिलेटेड अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो, या हार्ट डिजीज़ हैं, तो इस किस्म की जो वो हैं कि आपकी लाइफ थ्रेटनिंग किस्म की जो डिजीज़ हैं ये उनके अगेंस्ट जो है इंश्योरेंस कवर देते थे। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली इंश्योरेंस की जो फील्ड है उसमें यानी कि हम उसको इतना यानी कि इम्पोर्टेंस नहीं देते, लेकिन एडवांस कंट्रीज में इंश्योरेंस इज पार्ट ऑफ योर डेली लाइफ। आपका लैपटॉप इंश्योर्ड है, आपका मोबाइल इंश्योर्ड है, आपका हाउस, आपकी कोई भी एक्सपेंसिव, सिमिलरली हेल्थ इंश्योरेंसेस आर वेरी कॉमन। तो वहाँ पर एफ्लॉक जोन्स है ये वो कंपनी थी
जिसने ये कैंसर से रिलेटेड, हार्ट से रिलेटेड ये है। अब आपको थोड़ा सा एक आइडिया देना है कि अगर अल्लाह ना करे किसी भी शख्स को ये पता चल जाए कि उसको हार्ट डिजीज हो गई है, उसको क्या नाम है, अल्लाह ना करे कैंसर हो गया है, तो वो क्या उसकी जो पूरी फैमिली होती है वो बैक फुट पे चली जाती है। इट्स रियली अ सेट बैक, सेम विद एनी अदर कंट्री। तो ये जो एफलॉक है इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये इसको एज ए प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करवाया कि इसमें ऐसी कोई परेशानी की बात नहीं है, अगर आपके पास हेल्थ कवर है तो आप कोई भी अच्छी ट्रीटमेंट ले सकते हैं। तो इसमें ये नहीं कि खुदा ना खास्ता आपको कोई इनमें से कोई भी बीमारी या ये डिजीज अगर आपको हो जाती है तो आपकी क्या नाम है सब कुछ ख़त्म। तो आपके पास इंश्योरेंस है, आप उसको अवेल करें और आप दुनिया के यानी कि जो भी उनके पैनल पे हॉस्पिटल्स हैं, डॉक्टर्स हैं, आप उनसे ट्रीटमेंट ले सकते हैं और आप अपनी जो सफरिंग जो अंसी है उसको आप मिनिमाइज कर सकते हैं। अब देखिए इनकी प्रोडक्ट देखें, कंपनी का बिजनेस देखें, लेकिन हैरान कुन तौर पर इन्होंने अपनी एडवर्टाइजिंग में एक डक को यूज़ किया। डक मीन्स बतख। अब आप देखें जो आपको डे वन पहले ही लेक्चर में आपको जो मैसेज देना चाह रहा हूँ वो ये है कि क्रिएटिविटी क्या होती है, आइडियाज़ क्या होते हैं, आप कैसे अपने जो मार्केटिंग कम्युनिकेशन या एडवर्टाइजिंग कम्युनिकेशन है उसको आप कितनी नाइसली जो है आप प्रेजेंट कर सकते हैं कि जहाँ पर आपकी बेशक प्रोडक्ट जो है कैसी भी हो लेकिन आप उसको बहुत एक बहुत लाइट और बेटर वे में आप उसको प्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे इस केस में भी इन्होंने ये नहीं कि जी कोई कैंसर के पेशेंट उनको वहाँ पर बड़े लाइट वे में थ्रू अ डक इन्होंने अपना मैसेज कम्युनिकेट किया। मैं बोलता रहूँगा लेकिन शायद उसका इतना इम्पेक्ट ना हो, मैं ये चाहता हूँ कि मैं आपको कुछ इनके एड्स सिखाऊँ जहाँ से आपको अंदाज़ा हो कि इनकी सर्विसेज किस किस्म की हैं और ये कैसे अपने आप को प्रमोट करें। आए पहला एड देखते हैं जहां पे आपको अंदाजा होगा कि एफलॉक की सर्विसेज किस किस्म की है। Do you have enough cash to protect you and your family in the event of an illness or injury? Do you have a safety net? This is Major Medical Insurance. We all know that it's something our family shouldn't live without. If something unfortunate happens, it helps cover most of our medical expenses like our doctor's bills or prescriptions. But while you're focusing on getting better, who's helping with the other expenses in your life? The important things. The things your family needs and cares about. Aflac helps pick up where Major Medical leaves off, and it helps cover the expenses that matter most. Aflac knows it's hard to go without cash, even for a short period of time. That's why it pays you cash quickly. You can use the cash to help with essential things like your mortgage, your groceries, or you can use it to help with unexpected costs like transportation to the doctor or childcare while you're trying to get well. Aflac offers a wide range of policies that fit most budgets. So if something like this happens, you can protect things like this and help provide your family with a safety net. Get Aflac in addition to your Major Medical and let them work together to help protect your family. Aflac, provide a safety net for your family. अभी आपने ये जो एड देखा है इसमें आपने देखा होगा कि कैसे उन्होंने एनिमेशंस के थ्रू अपना मैसेज कम्युनिकेट किया है। उन्होंने कहीं पर वो इम्पैक्ट क्रिएट नहीं किया है कि खुदा ना खास्ता अगर किसी को ये क्रिटिकल डिजीजेस हो जाए तो उसकी सफरिंग क्या है, वो कोई नेगेटिव चीज़ नहीं बल्कि बड़े लाइट एनवायरनमेंट में बड़े कलरफुल एनिमेशन उन्होंने यूज़ किए हैं जहाँ पे वो ये कह रहे हैं कि जी आपके लिए हम अवेलेबल हैं, आपको कोई भी सर्विसेज चाहिए आपके डोर स्टेप पर हैं, हमारे पास ये फैसिलिटीज़ हैं, आपको हेलीकॉप्टर्स दिखा रहे हैं, आपको एम्बुलेंस दिखा रहे हैं, आपको बड़े अच्छे हॉस्पिटल्स दिखा रहे हैं, आपको नर्सेज दिखा रहे हैं, आपको डॉक्टर्स दिखा रहे हैं, यानी आपको एक होप दे रहे हैं लेकिन साथ ही आपको ये भी रियलाइज़ करवा रहे हैं कि ये आपके लिए तभी ही है कि अगर आप हमारी इंश्योरेंस फैसिलिटीज़ को अवेल करते हैं। तो ये है कि आप कितनी नाइसली अपने एडवर्टाइजिंग मैसेज को आप प्रेजेंट कर दें। ज़रूरी नहीं है कि आपकी अगर प्रोडक्ट इस किस्म की है तो आप कंज्यूमर को भी आप डिप्रेशन का शिकार कर दें,
उसको नेगेटिव फीडबैक दें। अगर आपकी प्रोडक्ट इस किस्म की भी है तो आप उसको बहुत नाइसली प्रेजेंट कर सकते हैं, जैसे कि अभी आपने इस एडवर्टाइजमेंट में देखा। इसी तरह आपको एक और एड दिखाते हैं, इस एड को भी आप देखें और फिर उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि इस एड में भी उन्होंने किस तरह वही उनकी सर्विसेज हैं, वही हैं कि जहां पर कुछ यूनिक पेशेंट्स बैठे हुए हैं, लेकिन उनको कैसे इफेक्टिवली उन्होंने मैसेज कम्युनिकेट किया है और ये बताया है कि हाउ वी आर डिफरेंट। वो जो हम कहते हैं कि ना क्रिएट अ डिफरेंशिएशन, तो उन्होंने इस एड में ये बताया कि हाउ यू कैन क्रिएट अ डिफरेंशिएशन इन योर प्रोडक्ट। आइए एड देखें। Boy, I'm glad we got Aflac, huh? Aflac. Oh, I've just got major medical. Major medical. But helps pay the doctors. Pays the doctors, boy. Huh? Oh yeah? What about your family? We added Aflac, so we get cash. It's like our safety net. To help with the mortgage or whatever we need. So my family doesn't feel the pain too. Help protect your family at Aflac.com. अभी ये जो आपने एड देखा है इसमें अब आपने देखा है कि इसमें उन्होंने कंपैरिजन किया हुआ है। दो पेशेंट्स बैठे थे, दोनों के प्लास्टर हुआ हुआ था। अब दे आर मेकिंग अ कंपैरिजन कि वेयर वन पेशेंट ही हैज इंश्योरेंस फ्रॉम एन अदर कंपनी। अब इंश्योरेंस में क्या होता है कि जब आप क्लेम करें तो सबसे अच्छी उस कंपनी को समझा जाता है कि जो कि आपके क्लेम्स को फौरन प्रोसेस करे और आपको इमीडिएटली पेमेंट कर दे, क्योंकि बाज अवकात ये होता है कि आपने पेमेंट की होती है और लेटर ऑन जो से आप अपना क्लेम करते हैं और वो कंपनी जो से आपको पेमेंट करती है। अब यहां पर जब आप इन दोनों का देखें, इस एड में उन्होंने कितनी खूबसूरती से उसी ही डक को यूज किया है जो कि उनका एक यानी कि सिंबल बन चुकी है, कि वो कैसे नाइसली वो फौरन क्विकली पैसे निकाल के दे रही है, वो एक चक्कर लगाती है और फौरन अपने क्लाइंट को पेमेंट कर देती है। उस मुकाबले में दूसरा है जिसमें उन्होंने उसी के मुकाबले में एक पिजन को दिखाया हुआ है, कबूतर को, तो वो बेचारा बस चक्कर लगा रहा है लेकिन ऐसी कोई सर्विसेज नहीं है, शायद कोई कम्युनिकेट कर रहा है लेकिन क्लाइंट को उस तरह रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा जैसा कि एफ्लैक का जो क्लाइंट है उसको फीडबैक या उसको रिस्पॉन्स मिल रहा है। इसलिए एट द एंड ऑफ द डे उन्होंने ये दिखाया है कि जो एफ्लैक का कस्टमर है वो बहुत सेटिस्फाई है, वो बहुत खुश है और उसका जो सिंबल है वो भी बाद में वो बड़ी खुशी का इजहार कर रही है, ठीक है। और उसके मुकाबले में जो दूसरी कंपनी का क्लाइंट है वो थोड़ा सा परेशान है, वो ये रियलाइज़ कर रहे हैं कि उससे गलत फैसला हो गया है, उसने हेल्थ इंश्योरेंस तो ले ली है लेकिन उसकी जो हेल्थ इंश्योरेंस है वो इस तरह इफ़ेक्टिव नहीं है जैसी के एफ्लैक के। और यही मैसेज है कि जो उन्होंने इस एड में वो कम्युनिकेट कर रहे हैं, वो अपने टारगेट मार्केट को दे रहे हैं कि क्या आपकी जो एग्जिस्टिंग हेल्थ इंश्योरेंस है क्या वो इतनी इफ़ेक्टिव है, क्या वो इतनी अच्छी है, क्या वो इतनी रिस्पॉन्सिबल है और आपके जो क्लेम्स हैं उनको इमीडिएटली वो आपको सॉल्व कर रही है या नहीं कर रही। तो आए इसी केस स्टडी को लेकर आगे चलते हैं कि चैलेंज क्या था एफ्लैक को, चैलेंज क्या था कि ओनली 14% रिकॉग्नाइज एफ्लैक ब्रांड। प्रॉब्लम ये थी कि सिर्फ 14% ऑफ द उनके जो टारगेट जो पॉपुलेशन थी उसके सिर्फ 14% जो है वो लोगों को मालूम था कि एफ्लैक नाम की भी कोई कंपनी है। उन्होंने क्या किया कि अब इसको एड्रेस करने के लिए उन्होंने एक इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन प्रोग्राम स्टार्ट किया जिसमें दे यूज द डक एज एन एंकर ऑफ कंसिस्टेंट सेट ऑफ वन लुक वन वॉइस मैसेज। देखिए उन्होंने अपनी प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए उन्होंने डक को यूज़ किया, एक बतख को यूज़ किया। अब आप सोचें कभी ये हो सकता है कि जी आप हेल्थ इंश्योरेंस बेचने जाएं और उसमें आप एक बतख को इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन अभी मैंने आपको इनके दो ऐड दिखाए और इसके अलावा भी इनकी बेशुमार एडवर्टाइजमेंट है, अगर आप खुद भी सर्च करें आप देखें एंड यू विल बी सरप्राइज कि हाउ नाइसली दे यूज द डक एंड हाउ नाइसली द डक कम्युनिकेटेड देयर मैसेज। The coordinated use of advertising, publications and sales promotions. तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने एडवर्टाइजिंग को यूज़ किया, सेल्स प्रमोशंस को यूज़ किया, सेल्स प्रमोशंस को यूज़ किया, पब्लिक रिलेशंस को यूज़ किया और
कितनी नाइसली इन्होंने अपना मैसेज कम्युनिकेट किया और अल्टीमेटली द रिजल्ट्स क्या आए. 90% ऑफ टारगेटेड कंज्यूमर्स आर नाउ अवेयर ऑफ एफ्लैक. 30% इंक्रीज इन सेल्स जस्ट बिकॉज ऑफ दीज टेक्टिक्स. दे आर एबल टू इंक्रीज देयर रिकॉग्निशन ऑफ ब्रांड. दे आर एबल टू इंक्रीज देयर सेल्स. सो आप भी अगर इसी ही तरह अपने यानी कि कैरियर में अच्छी तरीके से कम्युनिकेट करेंगे तो नेचुरली आपका भी ब्रांड जो है वो प्रमोट होगा और आपकी भी सेल्स जो है वो इंक्रीज होगी. वॉट इज अ ब्रांड? वी ऑल नोज कि वॉट इज अ ब्रांड. कोटलर कहता है कि कोई भी साइन, सिंबल, कलर, लोगो, ये वो ये सारी जो है ब्रांड. लेकिन यहाँ पर अ परसेप्शन रिजल्टिंग फ्रॉम एक्सपीरियंस विद एंड इंफॉर्मेशन अबाउट अ कंपनी और लाइन ऑफ प्रोडक्ट्स. स्लाइटली डिफरेंट यानी कि इम्प्रूव डेफिनेशन है ब्रांड की. और इसमें वही अगर आप देखना चाह रहे हैं कि ब्रांड्स क्या होते हैं, जैसे शुरू में एक साइन है हमें मालूम है, एक नाइकी का है, उसके बाद स्टारबक्स कॉफ़ी का है, फिर उसके बाद बेन एंड जेरीज हैं. तो ये सारे जो उनसे हैं ये आपके ब्रांड्स हैं. ब्रांड्स कैन बिकम वेरी फेमिलियर टू कंज्यूमर्स. और ये देखें कि किस तरह, जैसे अगर आप इस साइन को देखें, अगर एक बंदा नहीं फेमिलियर तो उस बेचारे को क्या मालूम, लेकिन अगर आप फेमिलियर हैं तो यू विल बी एबल टू रिकॉग्नाइज कि दीज आर द ब्रांड्स ऑफ नाइकी, स्टारबक्स एंड बेन एंड जेरी आइसक्रीम. उसके अलावा बार बार हमने डिस्कस किया था मार्केटिंग कम्युनिकेशन में, उसको भी शॉर्टली एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ कि मार्केटिंग कम्युनिकेशन क्रिएटिंग, डिलीवरिंग, मैनेजिंग एंड वैल्यूएटिंग ब्रांड मैसेजेस विच आर द इंफॉर्मेशन एंड एक्सपीरियंसिस दैट इम्पैक्ट हाउ अ ब्रांड इज परसीव्ड. तो ये जितनी भी है कि आप एक जो आपका जो ब्रांड है उसके लिए जो आप मैसेज क्रिएट करते हैं, डिलीवर करते हैं और उसके बाद आप अपने मैसेज को जब एवेल्युएट करते हैं तो ये सारी चीज़ें जो उनसी हैं, इट्स पार्ट ऑफ द मार्केटिंग कम्युनिकेशन. मार्केटिंग में आपको हमें मालूम ही है कि बेसिकली मार्केटिंग मिक्स में 4 P's होते हैं, प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस एंड प्रमोशन. और यहाँ पर जो है हम प्रमोशन इज द प्राइमरी फोकस. ठीक है, इस कोर्स में हम मार्केटिंग मिक्स का जो 4th P है दैट इज प्रमोशन, उसको हम ज़्यादा एम्फेसाइज करेंगे. लेकिन अगेन रेस्ट ऑफ द कोर्स आपने ये नहीं है कि प्रमोशन को आप बाकी चीज़ों से सेपरेट करें, इट्स अगेन पार्ट ऑफ द मार्केटिंग मिक्स. और जब भी आप ब्रॉडर स्ट्रेटजीज बनाएंगे तो आपने जहाँ पर प्रमोशन या एडवर्टाइजिंग या इंटीग्रेटेड मार्केटिंग कम्युनिकेशन की बात आएगी तो उसको आपने आइसोलेटेड नहीं करना, उसको आपने बाकी जो से 3 P's हैं उनके साथ लेकर चलना. अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी जो ओवरऑल मार्केटिंग जो सी है वो ज़्यादा इफेक्टिव होगी. इसी तरह आपसे जस्ट एक चीज़ कही थी, हाउ मच द एडवर्टाइजिंग इज़ इम्पॉर्टेंट. थिंक अबाउट इट, एडवर्टाइजिंग, हाउ वुड यू एक्सप्लेन एडवर्टाइजिंग टू समवन, कि अगर आप किसी को भी कैसे एक्सप्लेन करेंगे. मैंने आपके सामने है, जैसे कि अगर आप ये पिक्चर देखें, आप इस पिक्चर को देखें तो फौरन आप कहेंगे कि जी दिस इज़ अ कोका कोला बॉटल, अ सक्सेसफुल यूजर ऑफ MC टू बिल्ड अ ब्रांड. अब कोक की बहुत पुरानी हिस्ट्री है, कोक स्टिल लीडिंग ब्रांड ऑफ द वर्ल्ड है. हालांकि बहुत सारे ब्रांड आए चले गए लेकिन कोक ने अपनी पोजीशन को जो है वो मेंटेन किया हुआ है. और अगर आप ग्लोबली देखें तो स्टिल कोक इज द टॉप 5 ब्रांड्स में अभी भी फॉल कर रही. और अगर आप इसको देखें, आप किसी से भी पूछें तो वो फौरन कहेगा कि जी ये कोक की बोतल को डिस्प्ले किया गया है. क्या आप भी ऐसे ही सोच रहे हैं? तो गौर से देखें तो इसके ऊपर लिखा हुआ है एंजॉय एडवर्टाइजिंग, दिस इज नॉट अ कोक्स बोतल. ठीक है, बट दिस इज द पावर ऑफ एडवर्टाइजिंग कि उन्होंने अपने मैसेज को, इस चीज को इतना क्विकली, उन्होंने इतना स्ट्रांगली उन्होंने प्रमोट किया है कि अगर हम सब पढ़े लिखे हैं लेकिन अगर हम भी इस पिक्चर को देखें तो हम यही कहेंगे कि ओ यार ये कोक की बोतल है, इसमें ऐसी कौन सी बात है. लेकिन अगर आप गौर करें तो ये कोक की बोतल नहीं, इसके ऊपर लिखा हुआ है एंजॉय एडवर्टाइजिंग. तो होपफुली यू विल एंजॉय एडवर्टाइजिंग इन दिस कोर्स एंड दिस इज द मैसेज दैट आई वॉन्ट टू शेयर विद यू.
یہیں پر اسی کے ساتھ ختم کریں گے, اور آنے والے لیکچرز میں اس طرح کی بہت ساری انٹرسٹنگ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے. اگین وہی میں آپ ہے کہ دیز آر دا ریفرنسز فرام ویئر آئی کریکٹ انفارمیشن دیٹ آئی پریزنٹڈ ان فرنٹ آف یو, اور میں ان سارے جتنے بھی یعنی بکس ہیں آتھرز ہیں ان کو اکنالج کرنا چاہتا ہوں کہ انہی کے تھرو جو ان سے ہم نے یہ انفارمیشن کلیکٹ کی. اس کے بعد میری کوشش ہوگی کہ ہر لیکچر میں آپ سے اجازت لینے سے پہلے آپ کے ساتھ کوئی اچھی چھوٹی سی بات آپ کے ساتھ شیئر کی جائے. تو آج کی جو اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ آلویز بی پازیٹیو, ہیپی, چیئر فل اینڈ اسمائلنگ. پیپل ہو کمیونیکیٹ ود اے چیئر فل اینڈ پازیٹیو ایکسپریشنز آلویز سیم ٹو گیٹ دیئر میسج اکراس. ہم اس کورس میں کیا ہے کہ ہم میسج کی بات کر رہے ہیں, کمیونیکیشن کی بات کر رہے ہیں, تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ پازیٹیو ہوں, آپ اپنا میسج بہت لائیولی, چیئرفلی اور اسمائلنگ فیس کے ساتھ ڈلیور کریں. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور بالکل نہیں گھبرائیے گا, یہ کورس بہت انٹرسٹنگ ہے, بہت اچھا ہے, اور آپ کو کسی بھی سٹیج پر یہ احساس نہیں ہوگا کہ آپ کوئی کورس پڑھ رہے ہیں, بلکہ آپ کو یہ احساس ہوگا کہ آپ ہر روز ایک نئی انفارمیشن کو یعنی حاصل کر رہے ہیں, اور یہ وہ انفارمیشن ہے کہ جو ریسٹ آف دا لائف جنس ہے آپ کے کام آئے گی, آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی. ریگارڈلیس آپ مارکیٹنگ فیلڈ میں ہیں یا کسی اور فیلڈ میں ہیں, لیکن ایڈورٹائزنگ کا نالج جو ان سے ہے وہ ہمیشہ آپ کو ہیلپ فل ہی ہوگا. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.